पिजन बाय स्टोवक्राफ्ट अमेज प्लस इलेक्ट्रिक केटल, एक और विश्वसनीय और आकर्षक प्रोडक्ट आपके लिए। यह इलेक्ट्रिक केटल सिर्फ पानी को जल्दी उबालने के लिए नहीं, बल्कि चाय, कॉफी, नूडल्स, सूप और कई और चीजों के लिए भी उपयोगी है। इसका स्टेनलेस स्टील बॉडी इसे ड्यूरेबल और आसानी से साफ होने लायक बनाता है। एक और खासियत है इसका 1.5 लीटर का कैपेसिटी, जो परिवार और छोटी गैदरिंग्स के लिए बिल्कुल सही है। कस्टमर्स ने इसे यूजर फ्रेंडली और छोटी छोटी कामों के लिए परफेक्ट पाया है, और कई लोगों ने इसे इसके दाम के हिसाब से अच्छा वैल्यू भी बताया है। लेकिन कुछ लोगों ने क्वालिटी और फंक्शनैलिटी को लेकर मिक्स्ड ओपिनियंस दिए हैं। कुछ लोगों ने कहा कि यह जल्दी खराब हो गया, और कुछ ने हीटिंग स्पीड और नॉइज लेवल्स को लेकर अलग अलग बातें कही। नेगेटिव फीडबैक में सबसे ज्यादा कॉमन कंप्लेंट थी इसका शॉर्ट कॉर्ड लेंथ, और कई यूजर्स ने लिड क्वालिटी को लेकर भी समस्याएं बताई, जैसे कि लिड को खोलने और बैंड करने में दिक्कत। पिजन बाय स्टोवक्राफ्ट अमेज प्लस इलेक्ट्रिक केटल, आपके किचन का नया दोस्त।